खांसी आने पर घरेलू उपचार। हाइड्रेटेड रहना। दिन भर में कम से कम 8 से 10 गिलास पानी पिएं। गर्म तरल पदार्थ जैसे कि चाय, सूप और हर्बल काढ़ा भी फायदेमंद होते हैं। शहद गले को शांत करता है और खांसी को कम करने में मदद करता है। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गले में सूजन को कम करते हैं। अदरक की चाय बनाकर पिएं या अदरक को कच्चा चबाएं। 1 गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच नमक मिलाकर गरारे करें। यदि आपको 2 सप्ताह से अधिक समय तक खांसी है तो डॉक्टर से परामर्श लें।